तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो और ये थी हमारी ट्रेन 103 आप सुबक खराम रेल कार, इंतहाई रश के साथ। और बहुत ही मुश्किल सफ़र था वापसी का, लेकिन बहुत ही धुआंधार और ज़बरदस्त स्पीड के साथ GEU 24567 ने हमें यहाँ तक पहुँचाया। और हमारा जो तीसरा जो पार्ट था इस टूर का, वो यहाँ पर कंप्लीट हुआ। अराइवल मैं इस वजह से कैप्चर नहीं कर पाया। लास्ट वीडियो मैंने मोडेम न बांधे बनाई और मेरे मोबाइल की चार्जिंग वहीं पर डेड हो गई और मोबाइल बंद हो गया, जिसकी वजह से मैं आगे का कोई भी शॉट कवर नहीं कर पाया था। तो यहाँ पर आके मौका मिला डिपार्चर कवर करने का, तो आज डिपार्चर फिर अब मैं कवर कर रहा हूँ। इंशाल्लाह ट्रेन निकलेगी तो हम अपने घर की तरफ जाएंगे। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो, जिसमें आपने रेल कार का और ख़ुसूसन GEU 20 का बेहतरीन रन और डिफरेंट इंजन की साउंड्स के साथ देखा। और ट्रेन में नागवार वाक़या भी पेश आया, नाखुशगवार वाक़या, जिसमें हमने देखा कि जो ST साहब थे NCS कंपनी के, उनका एक मुसाफिर के साथ रवैया देखने को मिला जो कि बड़ा ही नाखुशगवार और बदतमीज़ी वाला था। वो तो गालियाँ देने पर उतर आए थे NCS के जो ST साहब थे, और इस तरह काफ़ी गर्मा गर्मी हो गई दोनों के दरमियान। मसला ये था कि जो भाई साहब टिकट लेकर बैठे थे, वो टिकट थी सरकारी गाड़ी की, तेज़गाम की, जबकि तेज़गाम तो ऑलरेडी जा चुकी थी और वो सवार हो चुके थे 103 अब, जो कि प्राइवेट गाड़ी है। तो बस आगे आप समझ सकते हैं क्या हुआ होगा। और ST साहब ने भाई उसको बोला कि भाई आप एक्स्ट्रा फेयर्स दे के, यानी कि वो टिकट आपकी जो है वो ज़ाया हो चुकी है और अब आपको इस ट्रेन की नए सिरे से टिकट बनवानी पड़ेगी। तो बस इसी वजह से बहुत देर बहस व मुबासा दोनों में हुआ, जिसमें बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि NCS के जो ST साहब थे, उन्होंने बहुत ही नाखुशगवार रवैया जो है इख्तियार किया और गालियां देने पर उतर आए थे। गालियां दे भी रहे थे उस बंदे को, तो और इसके साथ साथ रेलवे के मुलाजमीन को भी गालियां दे रहे थे। और उन्होंने जो कहा, वो कहते हैं कि ये सरकारी मच्छर मुझे वैसे ही हज़म नहीं होते, ये उनके अल्फाज थे। तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें, इनकी अकड़ देख सकते हैं आप। इन्होंने गाड़ी लिया रेलवे से और बातें ये लोग रेलवे को सुनाते हैं और गालियां भी निकालते हैं। तो दोस्तों, ये थी फिर आज की वीडियो, इस टूर का थर्ड पार्ट, और मगरिब की अज़ान शुरू हो चुकी है। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह किसी आने वाली अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।